गलती की है। जो आया है वो जाएगा, बस मर्जी हमारी। अब होगा तांडव। हमारा नाम अखंडानंद त्रिपाठी है। कालीन भैया हमारे लड़के हमको बुलाते हैं। भैया जी का राज शहर पे, भैया जी का मन, भैया जी के हाथ ट्रिगर पे, भैया जी की गन। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। लेकिन आज अगर किसी ने भी कुछ भी पूछा ना तो खाल उधड़वा के ना ढोलक बना देंगे और बजाएंगे बहुत जोर से। गुड्डू पंडित, बबलू पंडित,